तक पहुंचा? 4:30 बजे से पानी यहाँ पे आना चालू है हम लोग की गली पे, और बहुत तेजी से रफ्तारों से पानी बढ़ने लगा है। अभी स्थिति क्या आपका घर की? अभी बहुत बुरी तरह स्थिति है, अभी सामान निकाल रहे हैं किसी तरह। पानी आ गया है बहुत ज्यादा, और पानी बढ़ने का चांस है, अभी और बढ़ेगा पानी। स्पीड कैसी? स्पीड भी ज्यादा ही है अभी पानी का, और बढ़ रहा है पानी, छोड़ा जा रहा है कह रहे हैं पानी। तो आप लोग सामान खाली कर रहे हैं? जी जी, खाली कर रही हूँ, बस अब एनिवेशन के लिए पहुँचने की तैयारी चल रही है। पूजा परेशानी आ रही है? ये समस्या यही आ रही है कि जैसा कि आप देख रहे हैं, गंगा का जल स्तर बढ़ता जा रहा है और हम लोग का रूम वहाँ सबसे पीछे है, और आने जाने में काफी दिक्कत आ रही है। पानी कमर तक आ गया है, पढ़ाई में बहुत दिक्कत हो रही है, सारा सामान ऊपर लेकर जाना पड़ रहा है क्योंकि रूम में पूरा पानी भर गया है, और खाने पीने में भी दिक्कत है। अब पढ़ाई छोड़कर घर पर जाना पड़ेगा, जिसके लिए हम लोग का 15 दिन कम से कम नुकसान होगा। रामचंद्र गुप्ता, हम आप लोग के द्वारा यहाँ के पार्षद या विधायक